ये बच्चा पढ़ाई के टाइम पढ़ाई छोड़कर खेलने लग जाते हैं। खेलते खेलते नाक के अंदर घुसा देती है। खिलौना की आगे वाला हिस्सा उसका नाक के अंदर चले जाते हैं। उसे निकालने के लिए दूसरे खिलौना लेकर उसकी नाक के अंदर दोबारा से घुसा देती है, लेकिन वो निकलने के बजाय उसका नाक के अंदर वो भी अटक जाती है। फिर वो डॉक्टर के पास चले जाते हैं। डॉक्टर एक चिमटी की सहायता से बड़े वाले खिलौना को निकाल देती है, लेकिन छोटे वाली खिलौना काफी अंदर जाने के कारण वो निकल नहीं पाता है। वो बच्चा धीरे धीरे बड़े हो जाती है। फिर एक दिन उसको याद आती है उसके नाक के अंदर एक छोटी खिलौना फंसा है। तब वो नहाने के लिए चले जाती है और नहाते वक्त काफी जोर जोर से वो नाक साफ करती है और तब वो खिलौना बाहर निकल आती है। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब।